स्विमिंग पूल। क्या माल है यार। नाउ ओरिजिनल। क्यों बे, तूने बोला, क्या बोल रहा था? कौन हो आप, क्या चाहिए? क्यों बे, तू बोल रहा था, तूने तो बोला ही होगा। हाँ तो तू ही बच गया है अब, तूने बोला था ना, बोल, तूने ही बोला है ना। बेटा मेरी वीडियो को ऊपर मत करना, आज तुम्हारे घर खुशखबरी आएगी। मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दे और जाते जाते कमेंट में जय मां लक्ष्मी। अरे नहीं नहीं, मैं रील देख रहा था। बच गया है आज।